हेलो मेरे दोस्तों, चलो तो आज हीरो स्प्लेंडर का इंजन बनाते हैं। तो सारे पार्ट डीजल में पहले से ही क्लीन करके रखे हैं। तो चलो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले बेरिंग में ऑयल डालकर बेरिंग को फ्री कर लेते हैं। उसके बाद गियर शिफ्टर में से पुरानी वाली न्यूटन पते निकलकर न्यू असेंबल करते हैं। ये होने के बाद चलो अब बाइक का गियर बॉक्स लगाते हैं। ओके दोस्तों, तो गियर बॉक्स फिट हो चुका है और यह परफेक्ट काम कर रहा है। तो अब बारी आती है इसकी क्रैंक को भी फिट कर लेते हैं। क्रैंक में ऑयल डालकर क्रैंक को चेक कर लेते कि क्रैंक के कनेक्टिंग रोड में ऑयल जा रहा है कि नहीं।